Thank you very much. And brothers and sisters, I want to begin by thanking the organizers of this evening's iftar, this evening's interfaith meeting, our dear friend Sudhir Kulkarni, Suat Kanan, and Rafiq Ahmad Khan. Coming for an iftar, it's so appropriate that we reflect also about the spiritual meaning of the fast. It is not just a fact of abstaining from food, but also abstaining from anything that takes us away from God and righteousness. A moment of reflection, purification, and helping us, I would think, to get our priorities right. It's a time of a retreat from the world to see what we should do. I was reading parts of the Quran, and I was so deeply touched when I found the emphasis on justice, the emphasis also on forgiveness. And I was reflecting that what we need today, India needs today, but beginning with our own dear city of Mumbai needs today, is peace. We have peace, but we've got to, peace doesn't come by itself, it's got to be constructed and worked for. And there cannot be peace without justice, no peace without forgiveness. This is in the Quran, and this also the popes have said, and there's so much of similarity between our teachings, and I would think every religion says that. And so I think we ought to commit ourselves to working together to make the world a better place, committing ourselves to make sure that religion cannot divide us, should not divide us, prejudices should go out of our minds, and we understand that we have one Father in heaven. We have God, who is our creator, and all of us are one family, all brothers and sisters. And so I want to end with a prayer to God. God, we ask you to bless us. Send us your peace. May we have in our hearts this deep spirit of love for everybody. Remove from our hearts any anger. Where there is hatred, let us bring love. Where there is anger, let us bring forgiveness. Where there is injury, let us bring healing. Make us, God, instruments of peace throughout, and bless us. Thank you. Samanta Chakvalesu Atra Gacchantu Devata Saddhammam Muni Rajasa Sunantu Sagamokhadam Dhamma Savanakalo Ayam Bhadanta Dhamma Savanakalo Ayam Bhadanta Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa
बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, द्वितीयंपि तृतीयंपि पानातिपाता वेरमणी सिक्खापदं समादियामि, अदिन्नादाना वेरमणी सिक्खापदं समादियामि, कामे सुमिच्छाचारा वेरमणी सिक्खापदं समादियामि, मुसावादा वेरमणी सिक्खापदं समादियामि, सुरामेरय्या मज्ज प्रमादथाना वेरमणी सिक्खापदं समादियामि। कृपया मेरे पूछे बोलिए साधु साधु साधु। उपस्थित सभी धर्मों के शास्त्रा, आज मैं खुद एज अ बुद्धिस्ट मंक बुद्धिज्म को प्रेजेंट करता हूँ। मैं धन्यवाद और तहे दिल से अभिनंदन करना चाहता हूँ सुधींद्र कुलकर्णी सर, साउथ कनान, रफीक अहमद खान सर और अभी सबका इफ्तार पार्टी के लिए और सभी के मंगल के मैत्री के लिए। मैं कहाँ जाकर बुद्धं शरणं गच्छामि बोलकर एक संदेश देकर आया हूँ इफ्तार पार्टी में, ये मेरे लिए बहुत ही अलग चीज़ है और मेरे साथ साथ सभी धर्मों के लिए ये अलग बात होती है। इफ्तार में जाके मैंने बुद्धं शरणं गच्छामि बोला है, अमूमन ऐसे होता नहीं है। और कुछ समय तक मैं ऐसे महसूस कर रहा था कि पूरे रमजान के महीने में कश्मीर से आया हुआ एक बच्चा यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई में फिलोसॉफी में PhD करता है, मैं साइकोलॉजी पढ़ाता हूँ, वो मेरे साथ रहता है। तो उनको मैंने पूछा कि पूरे महीने के शेड्यूल में आप क्या सोचते हो, तो उसने कुछ चीज़ें बोला जो मैंने कमिट किया कि ये तो मेरे हर दिन में मुझे भी करनी पड़ती है। जैसे कि मैंने एक चीज़ अभी बोली, पानाति पाता वीरमणि, आपने लाइफ में किसी भी जीव की हत्या मत करो, ये पूरे रमजान के महीने में मुझे ये संभालना पड़ता है, तो मैं तो हर दिन यही बोलता हूं। मुसावादा वीरमणि, किसी से झूठ नहीं बोलना है, आप भी करते हो मैं भी करता हूं। अदिन्ना दाना वीरमणि, किसी का ना दिया हुआ लेना नहीं है, मतलब चोरी नहीं करना है। मैंने बोला मैं भी वही करता हूं। कामेश्वर मिच्छाचारा, मतलब अपना शील का चरित्र का रक्षण करो। मैंने बोला ये भी मैं भी करता हूं। अंततः किसी मद्य का सेवन मत करो, अगर आप पाक रमजान को मान रहे हो तो आप किसी मद्य को सेवन नहीं कर सकते हो। मैंने बोला ये तो मैं हर दिन बोलता हूँ, आप जो बोलते हैं वही मैं भी बोलता हूँ, थोड़ा महसूस करने में कुछ तो गलतियां हो रही है, कुछ तो मिस हो रहा है, कुछ तो हो रहा है। ये एक्सेप्ट करने के बाद फिर समझ में आता है कि यहां आने की जरूरत पड़ी है, क्योंकि हम सब में से कुछ तो मिस हो रहा है और उसे ढूंढने के लिए ही आया है, क्योंकि हम सब अशांत है, सब बेचैन है, कहीं ना कहीं खुद को अपूरा महसूस कर रहे हैं, और हमें पूरा महसूस करने के लिए हम लोगों को एक जगह पे आना पड़ेगा। और हम लोग आ गए, सुधींद्र कुलकर्णी सर शुरुआत तो हो गई है,
आपने इनिशिएटिव लिया, हम लोग आ गए और मैं खुद यहाँ फिलॉसफी और बुद्धिज्म का नॉलेज और ये आप सब नॉलेजेबल है, सबको सब कुछ पता है, पर मुझे क्या महसूस होता है ये बात बोल के मैं चला जाऊंगा कि मैं बहुत टाइम से आपके साथ बैठा हूं और मुझे ऐसे लग रहा है कि ये मेरा पूरा शरीर है और इस शरीर में कुछ अंश मौलवी साहब का है, कुछ अंश फादर का भी है, कुछ अंश स्वामी जी का भी है, कुछ अंश मेरा खुद का भी है। All religions comes in whole, और ये हर रिलीजन का कुछ अंश मेरे इसमें है, मगर मैं भूल गया हूं कि मेरे इसमें खान भी बैठा है, स्वामी जी भी बैठे हैं, फादर भी बैठे हैं और मैं भी हूं। अगर मुझे हर्ट करना है तो मैं किसको करूं? पूरे शरीर में सभी सब जगह हर रिलीजन बैठे हैं और मुझे हर्ट करना है तो अब किससे करूं? मैं खुद अगर मुस्लिम को हर्ट करूंगा तो वो तो मेरे इसमें बसा है, मैं किसी क्रिश्चियन को हर्ट करूंगा वो भी मेरे कहां तो बैठा है, मैं किसी हिंदू को हर्ट करूंगा वो भी मेरे कहां पर बैठा हुआ है। अगर बुद्ध ने बोला गया है कि अगर आप पीस चाहते हो, बाहर के पीस की चिंता मत करो। हम लोग हमेशा बोलते हैं कि ये करो वो करो, ये करना चाहिए उसने वो करना चाहिए, मुस्लिम लोगों ने वो ऐसे करना चाहिए ऐसे सोचना चाहिए, पर बुद्ध ने बोला है बाहर के सोचने से और बाहर की चिंता करने से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, चिंता करनी पड़ेगी इंटरनल पीस जो मेरे खुद के अंदर है। अगर मैं बेचैन हूं तो दुनिया को बेचैन करूंगा, मैं अशांत हूं मैं दुनिया को अशांत करूंगा, अगर मैं अपूरा हूं तो मुझे लगता है ये दुनिया अपूरी होनी चाहिए क्योंकि मैं बेचैन हूं। अगर मैं शांत हूं, मेरा चित्त शांत है, मैंने खुद को शांत किया है, मेरी आशाओं को जीता है, मैंने मेरे हर क्रोध को जीता है, मैंने हर मेरे मन की अशांति को जीता है। तथागत बुद्ध कहते हैं अभी ये इंसान ना टर्की में जाए, इंडोनेशिया में जाए, सार्क के बाहर जाए, कहीं पर भी जाए, वो खुद शांत है, इसका मतलब दुनिया शांत है। हम लोग यहां से इस संस्कार को आज की इफ्तार पार्टी में जो बहुत बड़ा संदेश जाने वाला है कि आपको पीस लेके जाने हैं, तो मैं खुद के अंदर पीस और शांति पैदा करना चाहता हूं, तो मेरा देश, मेरी मुंबई, हर देश का नागरिक बहुत शांति से चला जाएगा, रहेगा, अमन से रहेगा। और मैं यही तथागत से प्रार्थना करता हूं, आयोजक से मैं बहुत बड़ी उम्मीद रखता हूं कि आगे भी ये चलता रहेगा, एक साल में एक जगह आने से नहीं होगा, हमें और बार आना पड़ेगा। मैं किसी सज्जन से बात कर रहा था कि मैं तो चाहता हूं कि ये फ्रीक्वेंसी बढ़नी चाहिए, इफ्तार फिर अगले इफ्तार का वेट ना करना पड़े, इफ्तार तो मेरे लिए हर 8 दिन में होना चाहिए, इफ्तार तो मेरे लिए हर 2 दिन में होना चाहिए, और फिर हम लोग साथ में आएंगे और हर धर्म का सम्मान करेंगे, हर एक दूसरे का सम्मान करते हुए अंततः तथागत बुद्ध ने कहा है कि मेरा रिलीजन ये रिलीजन नहीं है, धर्म नहीं, सेंटर पॉइंट ऑफ माई रिसर्च इज अ ह्यूमैनिटी एंड ह्यूमैनिटी इज अ लॉ ऑफ नेचर, लॉ ऑफ नेचर इज अ रिलीजन। ऐसे कहते हुए मैं अब फिर जाता हूँ, थैंक यू। بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العظيم। اسٹیج پر تشریف فرما سبھی معزز مہمانان اور ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے شہر کے بہت ہی سرکردہ اور کہنا چاہیے کہ انٹیلیکچوئل شخصیتیں بیٹھی ہیں, آپ سبوں کا استقبال بڑی, سب سے پہلے میں مبارکباد دوں حضرات کو جنہوں نے انٹر فیتھ کے نام سے آج کا یہ پروگرام, بلکہ افطار کے نام سے اس پروگرام کو انٹر فیتھ کے نام پر جو ہے ختم کیا ہے۔ یہ کام اس شہر میں بہت جگہ ہو رہا ہے, ہماری ڈاکٹر زینت صاحبہ ہیں, فاروق بھائی ہیں, ہمارے بوبیرے صاحب ہیں, بڑے اور چھوٹے پیمانے پر اپنے اپنے طور پر کرتے ہیں۔ خوشائن باتیں, خوشی ہوئی کہ آج اس پروگرام کو کنٹینیو کرتے ہوئے ہم پھر ایک مرتبہ بیٹھے۔ مولانا افطار کے بعد یہ گفتگو بھی اچھا۔ ہاں, ابھی بڑی اچھی بات کہی تمہارے فادر نے کہ رمضان روزہ جو ہے برائی سے بچنے کا نام ہے, روزہ
सिर्फ इस बात का नाम नहीं है कि हम खाने पीने से बचें, रुक जाएं। रोजा इस बात का नाम है कि खाने पीने से रुकने के साथ साथ हम हर बुराई से रुकें, हर बुराई से बचें। और ये महीना हर बुराई से बचने के लिए एक रिहर्सल है, एक वर्कशॉप है। ये इसलिए होता है ये महीना कि हम इस महीने में हर बुराई से बचें, और इसका ये पैगाम के लालकुम तत्तकुम तत्तकुन, हम साल भर इस बुराई से बचकर अमली तौर पर हम कोशिश करते रहें कि इसको साल भर हम चलाते रहें, साल भर हम बुराइयों से बचते रहें। अगर हर मुसलमान, मैं सिर्फ मुसलमानों से एक बात कहता हूँ, ये तय कर ले कि उसके हाथ से किसी को तकलीफ नहीं पहुंचेगी, जो रमजान का पैगाम है, रोजे का पैगाम है, अगर हर मुसलमान ये तय कर ले कि उसकी जबान से किसी को तकलीफ नहीं पहुंचेगी, ये भी रोजे का पैगाम है। अगर हर मुसलमान ये तय कर ले कि उसकी आंखें बुराई की तरफ नहीं देखेंगी, अगर हर मुसलमान ये तय कर ले कि उसके कान बुरा नहीं सुनेंगे, और हर मुसलमान ये तय कर ले कि उसके कदम बुराई की तरफ नहीं जाएंगे, तो जब कोई मुसलमान कोई बुराई नहीं करेगा तो उसका पैगाम दूसरे लोगों तक भी पहुंचेगा, तो अगर कोई उसकी तरफ बुराई करने के लिए आने वाला हुआ तो वो रुक जाएगा। लेकिन ये चीज जो है हर एक में होना चाहिए। आज से अगर हम इस बात को शुरू करते हैं तो हमें बहुत खुशी है। हम चाहेंगे कि लोगों में कमी ना लाए। देखिए, इस्लाम हर कोई दुनिया का कोई मजहब आपको आतंकवाद या किसी पर जुल्म करने का सबक नहीं देता है। इस्लाम तो इस बात को बहुत खास तौर से इसका पैगाम देता है। प्रॉफिट मोहम्मद ने फरमाया कि अल खल्क कुल्लुहुम अयालुल्लाह फहब्बुहुम इलल्लाह इन्फहुम लियाली, कि पूरी दुनिया जो है एक पैदा करने वाले का कुंबा है। मजहब इस्लाम ने पूरे संसार को एक परिवार का रूप दे दिया है, और फिर इतना ही नहीं कहा है कि ये परिवार है, बल्कि ये कहा है कि उनमें वो पसंदीदा है जो इन लोगों को फायदा पहुंचाएगा। तो मजहब इस्लाम तो ये कहता है, और फिर बहुत सारी है, मन कतल नफ्सन बगैर नफ्सन और फसाद इन फिलहाल, हम हर जगह ये आयतें पढ़ते ही हैं, और इस किस्म के न जाने कितने पैगाम कुरान और हदीस के अंदर हमको मिलते हैं। तो आज का चूंकि वक्त बहुत कम है, और अगर तफसील से गुफ्तगू की जाए तो घंटों इस पर गुफ्तगू की जा सकती है, लेकिन मैं इसको समेटते हुए सिर्फ इतना कहता हूं कि आप जिस मकसद को लेकर, लोगों से इत्तेफाक, इत्तेहाद और मेल जोल को लेकर आप यहां इकट्ठा हुए, हम अपनी तरफ से अपना पूरा सहयोग होगा इस बात का एश्योरेंस आपको देते हैं। और अपनी तरफ से जब हम कहते हैं तो हम ऑन बिहाफ ऑफ ऑल उलमास कहते हैं। तो हम आपके साथ हैं, कुलकर्णी साहब, खान साहब और हमारे जो टर्किश हैं उनके साथ हैं हम। जब कोई ऐसी बात होगी, जब कोई आपको हमारी जरूरत हो तो हम इंशाल्लाह जरूर आएंगे। लेकिन एक गलत फहमी का मैं इजारा करना चाहूंगा। अभी एडिशनल कमिश्नर जनाब कैसर खालिद साहब ने डिवीजन किया बेस्ट ब्रेंस का, कि बेस्ट ब्रेंस जो हमें स्कूल में आते हैं और उसके बाद जो डफर लड़के हैं वो मदरसों में जाते हैं। मैं इस ख्याल से और इस राय से कतन मुत्तफिक नहीं हूं, पूरी तरह से इख्तलाफ रखता हूं। मैं आपको बताऊं कैसर खालिद साहब, कि आप चले जाइए मदरसों में, ये बच्चे जहां से लाए जाते हैं वो इलाके हैं जो बिलो पॉवर्टी लेन से भी कोई छोटी और कम कैटेगरी हो सकती है, ये वहां से लाए जाते हैं। ये डफर नहीं है, ये कुन जहन नहीं है, इनमें बहुत आला जहन के लोग हैं। सिर्फ कमी है रिसोर्सेज की, सिर्फ कमी है आपके इंकरेजमेंट की। आप इन्हें इनकरेज करके देखिए, जो कॉम्प्लेक्स इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार है उससे निकाल के देखिए। ये भी आईएएस बन सकते हैं, ये भी आईपीएस बन सकते हैं, ये भी एडिशनल कमिश्नर बन सकते हैं, और ये भी ज्वाइंट कमिश्नर बन सकते हैं, और ये जो है कमिश्नर और डीजी बन सकते हैं। माइंड, ये ब्रेन की कमी नहीं है, ब्रेन बहुत है, सिर्फ रिसोर्सेज की कमी है। अगर ब्रेन कम होता तो जंग आजादी में इनकलाब बर्पा करने वाले अल्लामा फजलिया खैराबादी, मुफ्ती इनायत, सनाउल्ला मेरठी, हुसैन मदनी से लगाकर मौलाना अबुल कलाम आजाद तक सभी तो मदरसे के पढ़े हुए थे, सभी मदरसे के पढ़े हुए थे। तो मदरसे के पढ़ने वाले, आजकल बहुत चर्चा है मदरसों का, बड़ा हम लोग उसे बहुत ही अंडर एस्टिमेट करते हैं। जब हमको उसकी मदद करनी होती है और उनके बच्चों को आगे बढ़ाना होता है तो अंडर एस्टिमेट करते हैं, और जब मॉडर्न एजुकेशन की हम बात करते हैं तो फिर हम समझ उनको ओवर एस्टिमेट करते हैं, हम ये समझते हैं, और सारा हमारा फोकस जो है इन बेचारे 4% लोगों पर होता है, 96% को फिर हम भूल जाते हैं। बहरहाल यहां वो गुफ्तगू
करने नहीं है, मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि मदारिस की तरफ भी आइए, और ये मदारिस के तलबा और ये मदारिस के उलमा आपके लिए पीस कायम करने के लिए बहुत कारामा साबित हो सकते हैं, इसलिए कि आज भी इन हालात में भी कौम इनकी बात को सुनती है और उस पर अमल करती है। शुक्रिया। बहु वैश्ते मस्ती उष्टास्ती उष्टामाय यतशाय वैश्ताय शिम। आई थैंक द ऑर्गेनाइजर्स फॉर इनवाइटिंग मी दिस इवनिंग। I've been in the interfaith movement for several years now, working for peace and human rights. And to me, peace is multidimensional. Peace is something that is far more beyond dialogue. And when we look around us globally, nationally, there is so much that needs to be done. And I will just mention a few things. It was a paper which I submitted at Kazakhstan last month, and I'll just give you a few ideas from it. Today, the global refugee problem is a very, very serious problem. In year 2014, last year, 60 million people were displaced all over the world. 60 million people. Poverty is also another very serious problem which fractures peace in different parts of the world. More than 1 billion people live on less than $1 a day, whereas the world is spending $1.7 trillion on military armaments. $1.7 trillion on military armaments. Media freedom worldwide is declining. Just in the last 4 months, 3 bloggers were killed in Bangladesh. Torture is a human rights problem all over the world. Even Barack Obama said just 2 months back that America was using torture, and he regretted it. And I'm glad to know that just a few weeks back, the US Senate has voted to ban use of torture in the United States. Of course, it is being implemented in other parts of the world also. Denial of justice. There can be no peace where there is no justice. And no lesser person than Pranab Mukherjee, our president, said a few months back in Bombay that in the courts of India, there were 31 million cases pending. 31 million cases are pending in the courts of India. So where can there be peace if there can be no justice? The next is the population time bomb. Every year, 78 million children are born in the world. 78 million children. And today we have a population of 7.2 billion people. Where are the resources? In India, we have a population explosion of 17 million people every year. And the population of Australia is 20 million. So we almost have one Australia being added on. That again breaks, because when you have an overpopulation, there is bound to be unemployment. If there is unemployment, poverty, poverty leads to crime, crime leads to terrorism. We also have the scourge of terrorism, unfortunately, the IS, Boko Haram and things like that. And I'm very happy to note that the Muslim scholars, the Muslim imams are condemned all over the world what is happening in certain parts of the world. But I think we should have some sort of a dialogue, some bridges of peace should be, and dialogue should be started with these type of people. Then again we have an ecological crisis, no need to say anything more about that. Modern day slavery. Even today in India, we have 49 lakh children who are child laborers. 49 lakh children. Then we have, again, nuclear weapons. That is a very, very sad state of affairs.
Today, one nuclear device is 10,000 times more powerful than Hiroshima and Nagasaki. And I'm very happy to note that Iran and the United States and other countries have come to a conclusion. So my only request is that peace is multidimensional, and we have, as a race together, have a lot of work to be done. Thank you. नमो अरिहंताणम, नमो सिद्धाणम, नमो आयरियाणम, नमो वज्जयाणम, नमो लोय सव्वसाहणम. आई बाउ डाउन टू ऑल द लिबरेटेड सोल्स, ऑल द हेड्स ऑफ द रिलीजियस ऑर्डर, ऑल द टीचर्स ऑफ द रिलीजियस ऑर्डर एंड ऑल द नोवाइस साधु साध्वीज मॉन्क्स एंड नन्स, द डिग्निटरीज ऑन द डायस ऑफ द डायस. Few things. If I give away the ownership of my religion, then in true sense, I will follow interfaith. I have made Mahavira Jaina. I have made Buddha the Buddhist. I have made Muhammad Muslim. I have made Jesus a Christian. They were none of them. They never had these headings. If I give up all of this, then I am truly liberated soul, then there will be in true sense peace and harmony. So Jainism talks about one thing which is mentioned in the scriptures, to have an ego of your kula, of your family, of your religion, is the biggest crime you commit, more than anger or greed or any kind of passion. So this is a message which I want to share with all of you. One experiment which we did in university a few years ago in a conference was, it is good to speak good of all religion. As a Jain, as a scholar of our own religion, I'll definitely speak good of all. But I request the organizers, do one experiment of a scholar of that religion speaking good about another religion. That in true sense will bring about this true spirit of interfaith dialogue. Thank you. At the outset, I would like to request Swami Muktisanandaji to Vedi prayer for harmony, peace and solidarity on behalf of Ramakrishna Mission. Sangachadvam sambadadvam sambomanam sijanatam deva bhagam yatha purve sanjananam upasate समानो मंत्र समिति समानी समानं मनसः चित्तमेषां समानं मंत्रमभिमंत्रय मंत्रये वस्समानेन वो हविषा जुहोमि समानीव आकूति समाना हृदयानिवः समानमस्तु वो मनो यथा वस्सु सहासति. ओम शांति शांति शांति. Let me read the English translation of this prayer. Be united, speak in harmony, let your mind apprehend alike, common be your prayer, common be the end of assembly, common be your deliberation, united be your heart, perfect be your unity. जो एंकरिंग करते हैं वो पहले से ही बोल रहे थे कि 3 मिनट, फिर कुछ देर बाद उन्होंने कहा 2 से 3 मिनट. इस जगह में आने के पहले मैं रामकृष्ण मिशन खार में प्रवचन दे रहा था और मैं ऑडियंस से यह कहा कि मुझे आज जल्दी जाना है,
इंटरफेथ इफ्तार पार्टी में, इसलिए मैं जल्दी ही अपना प्रवचन समाप्त करूंगा। कुछ ऑडियंस ने पूछा, स्वामी जी आप इफ्तार पार्टी जा रहे हैं खाने के लिए, भोजन कर ले के लिए ना? मैंने उनसे कहा ये बिल्कुल धारणा गलत है, मैं जा रहा हूं इंटरफेथ इफ्तार पार्टी में मुसलमान भाइयों से मिलने के लिए, गले लगाने के लिए, और दूसरे धर्म के जो लोग हैं उससे भाईचारा मैत्री और सौहार्द अदा करने के लिए मैं जा रहा हूं। ये चर्चा बहुत दिन से चल रही है कि कैसे हम विश्व शांति को स्थापित करें, कैसे भाईचारा मैत्री और सौहार्द को स्थापित करें। हर दिन अगर देखेंगे तो कहीं ना कहीं सारे विश्व में ये चर्चा चल रही है, इंटरफेथ डायलॉग, इंट्राफेथ डायलॉग, पार्लियामेंट्री रिलीजन्स। लेकिन मुझे पता नहीं इस चर्चा से क्या कुछ लाभ हो रहा है कि नहीं। इसलिए लाभ नहीं हो रहा है, हम मिलते हैं, चर्चा करते हैं, उसके बाद हॉल के बाहर जाके भूल जाते हैं, और भूल जाने के कारण हम ये सब बातें याद में नहीं रखते हैं। हमें याद में रखना है, उनके ऊपर चिंतन करना है, तभी कोई इंट्राफेथ और इंटरफेथ और पार्लियामेंट रिलीजन्स का कोई मतलब होता है। श्री रामकृष्ण परमहंस आते हैं 19वीं शताब्दी और क्या कहते हैं, उन्होंने इस्लाम धर्म की साधना की, क्रिश्चियन धर्म की साधना की, हिंदू धर्म की साधना की, बौद्ध धर्म की साधना की, 12 साल तक साधना की, और साधना करने के बाद वो ये घोषणा करते हैं कि जितने मत उतने पथ, एज मेनी फेथ सो मेनी पाथ। और ये भी कहते हैं कि आपस में क्यों झगड़ते हो, लड़ते हो, ऑल रिलीजन्स लीड टू द सेम गोल। और मैं यही कहना चाहूंगा कि हम हिंदू हैं, कोई मुसलमान है, कोई ईसाई है, कोई बौद्ध है, ये तो हम कहेंगे ये तो हमारा बाहरी पोशाक है, लेकिन मानव होने के नाते मानवीयता ही हमारा धर्म है और कुछ भी धर्म नहीं हो सकता है। द ह्यूमैनिटी, ये बहुत बड़ी बात है, लेकिन इतना चर्चा होने के बाद भी आज विश्व में इतना दंगा फसाद, मैसाकर, ब्लडशेड, मास किलिंग क्यों हो रहा है? व्हाई वी डिसएग्री, व्हाई वी आर अनेबल टू यूनाइट आवर सेल्फ। स्वामी विवेकानंद जी कहानी कहते हैं, यही बोल के मेरी वाणी को मैं समाप्त करूंगा। आप सभी जानते हैं सबसे बड़ा एवं भव्य महाधर्म सम्मेलन का आयोजन किया गया था 1893 ईस्वी में शिकागो शहर में। स्वामी जब विवेकानंद जी जाते हैं वहां हिंदू धर्म का प्रतिनिधित्व करते हैं और ये कहानी कहते हैं। कहानी इस प्रकार है, शायद आप लोग जानते भी होंगे, कुछ लोग जानते भी होंगे। कहानी इस प्रकार है कि कुआं में एक मेढक रहता था और वो मेढक कुएं में ही बड़ा हुआ। एक दिन ऐसा ही हुआ, समुन्दर का एक मेढक आके कुआं में गिर गया। तो कुआं का मेढक समुन्दर का मेढक से पूछ रहा है, भाई कहां से आ रहे हो?
तो मेरठ ने उत्तर दिया कि मैं समंदर से आ रहा हूं। तो तुम्हारा समंदर कितना बड़ा है? एक ओर से दूसरी ओर छलांग लगाया कुआं में, क्या तुम्हारा समंदर इतना बड़ा है? तो समंदर का मेरठ उत्तर देता है कि भाई आप क्या बात कर रहे हैं, कहां तुम्हारा कुआं, कहां मेरा समंदर। फिर कहता है कि इसी अच्छा, फिर एक और से दूसरे को छलांग लगा के कहता है, क्या बोलो तुम्हारा समुद्र क्या इतना बड़ा है? बोले क्या मूर्ख है यार, ऐसी बातें ना करें, आप कंपेयर कर रहे हैं, तुलना कर रहे हैं, कहां कुआं से समुद्र के साथ आप तुलना कर रहे हैं। तो फिर कुएं का मेढक तो बहुत नाराज हो गया और गुस्सा से कहा, तूने झूठ बोल रहा है, हमेशा झूठ बोल रहा है, यहां से निकल। तो हमारी दशा भी यही है। हमारी दशा कैसी है जानते हैं? हम हिंदुइज्म के छोटे कुएं में बैठ के समझ रहे हैं कि यही सारा विश्व है। मुसलमान अपने छोटे कुएं में बैठकर सोचता है कि यही सारा विश्व है, यही सब कुछ है। और क्रिश्चियन अपने छोटे कुएं में बैठकर यही सोचता है कि यही सारा विश्व है। इसलिए ये संकीर्णता के कारण ये सब कुछ हो रहा है। इसलिए स्वामी विवेकानंद जी कहते हैं, ब्रेक द बैरियर्स ऑफ योर ओन वर्ल्ड एंड बी फ्री, स्वामी विवेकानंद जी कहते हैं। तो इसलिए मैं तो यही कहूंगा कि हमें इस पर चिंतन करना है, ध्यान रखना है और इसका प्रैक्टिस भी करना है। हम बहुत कुछ बोलते हैं लेकिन वो करते नहीं, और हमारे कथनी और करनी में बहुत अंतर हो जाता है। हम बड़े बड़े बातें करते हैं, चर्चा करते हैं मीटिंग में, लेकिन करते हैं एक। इसलिए हमें यही है कि कथनी और करनी में अंतर नहीं होना चाहिए, कथनी और करनी में सामंजस्य होना चाहिए, तभी हम इस दुनिया में अमन, चैन, शांति सब कुछ स्थापित कर सकते हैं। आप सबको नमस्कार और धन्यवाद। डाइस पर बैठे हुए काबिल एहतराम मजहबी रहनुमा दानिश्वरान अक़वाम व मिल्लत, मैं ये समझता था कि हम आइडेंटिटी क्राइसिस के दौर में हैं, लेकिन यहां आने के बाद पता चला कि टाइम क्राइसिस में भी बचे। ख्वातीन हजरात, में बहुत ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। मैं काबिल मुबारकबाद समझता हूं ऐसी शख्सियतों को कि जिन्होंने एक नोबल कॉज के लिए अपना वक्त निकाला है, और माह मुबारक का ये महीना और ये वक्त आपने मुंतखब किया है इसलिए कि माह रमजान अमन, शांति, सुकून का महीना है। इस्लाम में कुछ महीने ऐसे हैं कि जिन महीनों में जंग को हराम करार दिया गया है, लड़ाई को हराम करार दिया गया है, उसमें माह रमजान भी एक है। तो आपके इस प्रोग्राम की इंपॉर्टेंस और बढ़ जाती है इसलिए कि आप ऐसे महीने में कर रहे हैं कि जिस महीने में इंसान को जीने का हक दिया जाता है। मैं एक अलग बात कहना चाहता हूं और बहुत जल्दी जल्दी अपनी बात को कहकर अपनी जगह पर आना चाहता हूं। मेरे अजीजों, हम एक इंतशार के दौर से गुजर रहे हैं, एक ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जहां इंसान इंसान को पहचानने के लिए तैयार नहीं है, एक ऐसे दौर से गुजर रहे हैं कि जहां इंसान इंसान का खून बहाने में दरियत नहीं करता है। कत्ल और गारत गरी का बाजार गर्म है, जिधर दीक्षे लूट मार है, कहीं भी इंसानी कदरों की का गुजर नहीं हो रहा है। वैल्यूज ऑफ लाइफ जो हैं वो रोजाना खत्म होने जा रही है। ये सब क्या हो रहा है? अगर सबको समेट कर आप देखें तो आप ये देखेंगे कि इंसान ही का तो खून बह रहा है, किसी और का तो नहीं खून बह रहा है, इंसान इंसान का खून बह रहा है। ये खून है क्या? अगर इस फिलॉसफी को समझ लिया जाए तो शायद हमारी मुश्किलात का कुछ हल फराहम हो सकता है। मैं मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि बहुत ज्यादा सीरियसली बीमार हो गया हूं और डॉक्टर ने यह कहा कि जल्द से जल्द दो बॉटल खून इसे मुहैया करो, अगर इसे खून न चढ़ाया गया तो ये मर जाएगा। मेरे घर वाले परेशान होके दौड़ेंगे ब्लड बैंक की तरफ और वहां
दो बोतल खून लेके आएंगे। जब वो लेने जा रहे थे खून और वहां पहुंचे तो उन्होंने ब्लड लिया, ये नहीं पूछा हिंदू का है, ये नहीं पूछा मुसलमान का है, ये नहीं पूछा सिख का है, ये नहीं पूछा ईसाई का है। उन्हें ब्लड चाहिए था। क्यों ब्लड चाहिए था? इसलिए कि वो खून मेरी जिंदगी को बचा सकता है। तो मतलब ये हुआ, नतीजा ये निकला कि खून जिंदगी की जरूरत का नाम है, ये खून जिंदगी की जरूरत का नाम है। और थोड़ा सा लफ्जों को समेट दें आप तो आप मेरी जरूरत हैं, मैं आपकी जरूरत हूं, आपका खून मेरी जिंदगी है, मेरा खून आपकी जिंदगी है। इस फलसफे को आम कर दीजिए कि अगर खून बहाना है तो जिंदगी के लिए बहाओ, कि खून अगर बहाना है तो किसी को हयात देने के लिए बहाओ, खून रायगा न करो ताकि इंसानियत जाति सालिम और सही रह सके। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने सुना। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is the greetings that we are taught about in Islam. And what does it mean? That I pray, I wish you a secured, salamat, secured life, a peaceful life, and peaceful coexistence. The concept of Islam, which was also was shown on that clippings, my dear friends and distinguished religious heads, 1400 years ago, the clippings which showed what should be the behavior of a Muslim during the course of war, those guidelines which were laid down 1400 years ago was copied down in Geneva Conventions a century ago. It also said that the prisoners, how they were to be treated. And one very important thing that happened, since I am an educationist, some of the prisoners who were intellectuals, especially from the Jewish community, what was their kind of punishment or work given to them so that they can be released? Impart the educations to the young ones. So much positivity that it is in Islam. Today it is so much relevant. It was relevant earlier also. Islam says, if you bring up one or two of your daughters, educate them and get married them, they will take you to the door of heaven. We are talking of same girl child today. There are very many things in Islam which we need to pass it on and talk to others. At the very onset, I'm very glad that looking at the gathering today, Surinder Kulkarni sir, I'm very confident looking at all these people, the religious heads, they have expressed their sentiments. It truly looks like India is shining. And this kind of mindset will really make India. And month of Ramzan, during this period, Quran-e-Majid was revealed. And what does the Quran say? People talk of Islamic terrorism. What does Islam say? If you kill one innocent, you are killing entire humanity. If you save one innocent, you save the entire humanity. These are our basics. And dear friends, Ramzan ka jo mahina hai, hum ye mehsoos karte hain ki Ramzan ke mahine mein achhe din bhi aate hain aur achhi raat bhi aati hai. अगर इस तरह की गुफ्तगू रही, इस तरह के महीने रहे तो हिंदुस्तान जरूर चमकेगा। और मैं वक्त नहीं लूंगा क्योंकि 3 मिनट होने जा रहे हैं। एन एजुकेशनिस्ट मस्ट बी डिसिप्लिन सोल्जर। आई मस्ट थैंक
Sudhinder Kulkarni Sahab, Suet Cannon, my friend. India log, how many of you know, are not aware, these youngsters who have come in India almost a decade ago, they are like true missionary who believe in imparting inclusive education. The Muslims from Turkey go all over the world and educate everyone that matters, not of particular color, caste, creed or religion. They were the sponsors of today's program. It's so wonderful. I also thank Rafiq Ahmed Khan sir. Ek pehli baar humko mehsoos hua ki iftar is tarah ki bhi hoti hai. Where there is no mileage. Mileage is only given to the peace and coexistence. Thank you very much. Mujh jaise naachis ko aapne bardasht kiya, isliye mera main shukrgozar hu aapka. Allah Hafiz. I'm sure all of you are hungry. Khane ki khushbu bhi aa rahi hai. Om Shanti. We greet everyone with these two words, Om Shanti, which means I am a soul and my religion is peace. From the age of 13, I have been taught by my teachers at Brahma Kumari just one thing. You are a soul, you are a soul. I remember as a 16-year-old, I'd done some mistake and I'd got a punishment to write 100 times, I am a soul, I am a soul, I am a soul. So this has been so deep with me since years that I have forgotten that is there anything like religion. I understand only one thing. Ke main ruh hun, mera dharm hai ruhaniyat. So that is when I came here, I just saw lot of souls, point of light sitting here. Not your bodies, but just point of light. Now coming to the point of peace and harmony. If we were to bring permanent peace and harmony to this diverse world, then I would say we will have to understand three words. Nirakari, that is bodiless. Nirahankari, egoless. And Nirvikari, viceless. Yadi ye teen cheez samajh mein aa jati hai, Nirakari arthat main sharir nahi atma hoon. Aap sab hazrat yahan jo bhi baithe, ek second ke liye samajh le, main sharir nahi hoon, atma hoon. To yahan kuch koi hindu nahi rahega, koi musliman, koi sirf atma. Point of light. So this unawareness about our own identity, that is the root cause of peacelessness in the world. So main kon, who am I? Main ye samajh jaye. To nirakari, nirahankari. Koi ahankar aayega nahi. Main ye hoon, main wo hoon, main itna bada, wo itna chota. Jab main hoon hi atma, sab atma hai, to koi ahankar nahi aayega. Aur jab ahankar nahi aayega, to koi aapke andar, there won't be any vices, koi vikar hame chhu tak nahi sakta. Lastly, I'm being told by some of my friends following Islam that on Eid you give Eidi, the elders. So I, being the youngest on the dais, I'm just 39 years old. Of course, aap sab bhi bahut bade hai mere umr mein. Par aaj, I have all the way come. Aap se Eidi lekar jaunga. Denge? Denge? Zyada nahi. Par, saare din mein, 10 baar, एक एक मिनट आपका चाहिए बस. दे सकते हैं, पॉसिबल है. 24 घंटे हैं, उसमें से
10 घंटे में से या जब भी आपको समय हो दिन के 10 मिनट या एक एक मिनट 10 बार करें या 2 मिनट 5 बार करें, दे सकते जो कर सकते हाथ खड़े दीजिए, भाई इतनी दूर से आया हूं दे दीजिए जी। तो मैं यहां समाप्त करता हूं। एक मिनट का एक सॉन्ग है जो पिछला 50 वर्षों से वी एर ब्रह्म कुमारीज वी हैव बीन प्रैक्टिसिंग दिस। हम लोग हर घंटे पे चाहे कुछ भी हो इसको हम कहते हैं ट्रैफिक कंट्रोल, कहीं भी हो ये गीत बजता है वी स्टैंड स्टिल। गीत के जो शब्द है उसको सोचते हैं और सारे विश्व को दुआएं देते हैं। बस यदि हम सब ये कर ले सबको दुआएं दें तो मुझे नहीं लगता है दुनिया में कहीं भी ऐसा कोई कोना होगा जहां पर अशांति होगी। राइट ओके थैंक यू वेरी मच एंड फॉर हैविंग मी हियर एंड फॉर सुधींद्र जी हु हैज टेकन सो मच एफर्ट्स टू कॉल ऑल ऑफ यू और ये बहुत अच्छा गैदरिंग हुआ। थैंक्स अगेन। अगर वो क्लिप बजा सकते हैं तो बजा सकते हैं। थैंक यू। शांति की शक्ति से शांति जग में लानी है। शांति की शक्ति से शांति जग में लानी है। ऐसी दुनिया बना